हेलो दोस्तों, कुक विद पैशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी पनीर टिक्का की रेसिपी लेके आई हूँ। इन टिक्कों को दोस्तों हम तवा पर बनाएंगे। जी हाँ, ये रेसिपी हम माइक्रोवेव के बिना, तंदूर के बिना तवा पर ही बनाएंगे। तो उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए अब रेसिपी शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है और उसमें दोस्तों मैं हंग कर्ड यानी कि छनी हुई दही डाल रही हूँ। इस दही को दोस्तों मैंने 1 घंटे तक छन्नी में डाल कर रखा था और ये बहुत ही गाढ़ी हो चुकी है और इसका पानी जो था वो मैंने निकाल करके अलग रख दिया और मैं यहाँ पर गाढ़ी दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस दही में दोस्तों हम सबसे पहले कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लें। थोड़ी सी इसमें दोस्तों हम लाल मिर्च ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम कलर देने के लिए इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। चाट मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। थोड़ी सी हाथ में क्रश करके हम कसूरी मेथी ऐड करेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर 2 नींबुओं का रस निकाल के रख लिया है, उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये दोस्तों मैंने रोस्टेड बेसन ले लिया है, यानी कि इसको मैंने सूखा भून लिया था। हम कच्चा बेसन नहीं इस्तेमाल करें। 2 चम्मच हम इसमें भुना हुआ बेसन ऐड करेंगे। दोस्तों, अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए हमारी मैरिनेशन बिल्कुल तैयार है। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो। तो हमारी मैरिनेशन बन करके तैयार है। ये देखिए दोस्तों, मैंने कुछ शिमला मिर्च और प्याज को काट करके रखा है। इस तरह से आप भी इनको इस तरह से काट लें चौकोर पीसीज में। और हम इस मैरिनेशन में शिमला मिर्च और प्याज ऐड कर देंगे। पनीर को हम दोस्तों बाद में ऐड करेंगे क्योंकि पनीर सॉफ्ट होने की वजह से जल्दी टूट जाता है। तो हम सबसे पहले प्याज और शिमला मिर्च को इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मैरिनेशन इनमें अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम इसमें पनीर को ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर पनीर को टुकड़ों में काट लिया है। तो इस तरह से आप भी चौकोर को टुकड़ों में काट करके पनीर को इसमें ऐड कर लें और हल्के हाथ से मिलाते हुए हम पनीर को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारी सारी मैरिनेशन पनीर और प्याज शिमला मिर्च के ऊपर अच्छे से कोट हो सके। तो देखिए मैंने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको अब मैं ढक करके आधे घंटे के लिए मैरिनेशन को ऐसे ही रखूँगी ताकि मसाला इसमें अच्छे से रच जाए। और आधे घंटे बाद हम इसको चेक करते हैं। तो आधा घंटा हो चुका है, मैरिनेशन मेरी अच्छे से हो चुकी है। तो अब हम इन टिक्कों को बनाएंगे। थोड़ा सा इसमें मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। आप भी अपनी चॉइस का कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें ऐड कर लें। तो इस तरह के स्क्वीवर्स दोस्तों आसानी से बाज़ार में मिल जाते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले शिमला मिर्च, फिर प्याज और फिर पनीर को ऐड करते हुए इनको इस तरह से स्लाइस बनाते जाएंगे। इस तरह से आप सीख में अच्छे से सब्ज़ियों और पनीर को अच्छे से टांग लें।
और हम अपने सारे टिक्के दोस्तों इसी तरह से पिरो लेंगे और इनको एक तरफ पहले हम प्लेट में रखते जाएंगे और दूसरी साइड दोस्तों मैं यहाँ पर नॉन स्टिक तवा गरम कर रही हूँ। फ्लेम को हम मीडियम रखते हुए इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे और हम अपने टिक्का को इसके ऊपर मीडियम फ्लेम पर दोस्तों सेकेंगे। फ्लेम को हम दोस्तों यहाँ पर मीडियम ही रखेंगे और बीच बीच में हम अपने टिक्कों को पलटते जाएंगे। ऊपर से भी मैं इनमें थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देती हूँ ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक सके। दोस्तों ये टिक्के टेस्ट में बहुत ही अच्छे बनते हैं और इनको बनाना तो बहुत ही आसान है और घर की होने की वजह से हेल्दी तो ये है ही, तो आप भी इनको ज़रूर घर पर ट्राई करें। बीच बीच में से हम इसको पलटते रहेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से कुक हो सके। तो देखिए टिक्के एक तरफ से गोल्डन हो गए हैं। अब हम इनको पलट पलट के हर तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। इस प्रोसेस में दोस्तों 8 से 10 मिनट लग जाएंगे और देखिए ऑलमोस्ट मेरे टिक्के चारों तरफ से अच्छे से कुक हो गए हैं। मैं आपको ये दिखा देती हूँ। तो देखिए ये कितने परफेक्टली कुक हुए हैं। तो मेरे टिक्के तो सर्व करने के लिए रेडी हैं। तो देखिए ये देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और दोस्तों यकीन मानिए ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप भी इनको घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। और अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। थैंक यू।